गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जबलपुर आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट के पैकेज 5 का डिटेल्ड ग्राउंड अपडेट। 114 किलोमीटर लंबा ये जबलपुर आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट जो जबलपुर सिटी के अराउंड एक 4 लेन ग्रीनफील्ड कॉरिडोर के रूप में डेवलप जा रहा है। उसका पैकेज 1 से लेकर पैकेज 4 तक का ग्राउंड अपडेट हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर आपने अभी तक और वीडियोस को नहीं देखा है, उसका लिंक आपको आई बटन के साथ साथ डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ज़रूर चेकआउट कीजिएगा ताकि आप पूरे प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस स्टेप बाय स्टेप समझने में आसानी हो। और अब बारी है इस प्रोजेक्ट के लास्ट और फाइनल पैकेज की, यानी कि पैकेज 5 की। पैकेज 5 का टोटल लेंथ 17 किलोमीटर है जो अमझार रोड से बरेला तक जाता है। ये 4 लेन ग्रीनफील्ड हाईवे है और इस पैकेज को हाइब्रिड एन्यूटी मोड यानी कि HAM के अंडर डेवलप किया जा रहा है। अगर ओवरऑल प्रोजेक्ट की बात करें तो पूरा 114 किलोमीटर लंबा जबलपुर आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट लगभग 3,540 करोड़ की एस्टिमेटेड कॉस्ट पे डेवलप किया जा रहा है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है हैवी फ्रेट और इंटरस्टेट ट्रैफिक को जबलपुर सिटी के बाहर डाइवर्ट करना, जिससे सिटी के अंदर ट्रैफिक कंडीशन कम हो और भोपाल, नागपुर, रायपुर और रीवा की तरफ कनेक्टिविटी और बेहतर हो सके। और अभी तक हमने इस प्रोजेक्ट के 4 पैकेज में काफ़ी इंटरेस्टिंग थिंग्स देखा है। पैकेज 1 बरेला से मानेगांव तक, पैकेज 2 मानेगांव से नेशनल हाईवे नंबर 45 तक, जहां हमने नर्मदा नदी के ऊपर बने आइकॉनिक ब्रिज को देखा था। पैकेज 3 नेशनल हाईवे नंबर 45 से कुशनेर तक, जो कि इस प्रोजेक्ट का सबसे लंबा पैकेज है। और पैकेज नंबर 4 कुशनेर से अमझार रोड तक, जहां दुमना एयरपोर्ट के लिए डायरेक्ट कनेक्टिविटी डेवलप की जा रही है। और अब हम आ चुके हैं पैकेज नंबर 5 के पास, जो इस पूरे 114 किलोमीटर आउटर रिंग रोड को कंप्लीट करके वापस बरेला में कनेक्ट करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और सीधे ग्राउंड पर चलते हैं और देखते हैं पैकेज 5 में फ़िलहाल कंस्ट्रक्शन की क्या कंडीशन है, कितना काम कंप्लीट हो चुका है और कितना अभी भी बाकी है। सामने जो आप लोकेशन देख रहे हैं, यहीं से पैकेज 5 शुरू हो जाता है। और अगर कंस्ट्रक्शन की बात करें तो ये लोकेशन काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है, क्योंकि यहाँ पे हाईवे का अलाइनमेंट हिल्स के ऊपर से क्रॉस हो रहा है। आगे जितना भी लोकेशन हम क्रॉस करेंगे उन सभी को मैंने स्क्रीन पर मार्क कर दिया है ताकि आपको रूट और लोकेशन समझने में आसानी हो। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप खुद देख सकते हैं इन लोकेशंस पे फ़िलहाल मेजर कंस्ट्रक्शन वर्क नज़र नहीं आ रहा है। मतलब कई जगह पे अभी तक हाईवे का प्रॉपर अलाइनमेंट क्लियरली विजिबल नहीं है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे अभी अर्थ वर्क चल रहा है और काफ़ी सारा मटेरियल पहले एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन पर शिफ्ट किया जाएगा। जब ये अर्थ वर्क और मटेरियल शिफ्टिंग का काम कंप्लीट होगा, उसके बाद ही यहाँ पे हाईवे का अलाइनमेंट प्रॉपरली दिखाई देना शुरू होगा। और ऑब्वियस सी बात है, इस पूरे प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगेगा। ऊपर से अभी मानसून सीज़न चल रहा है। आप खुद देख सकते हैं कि ऐसे कंडीशन में यहाँ पे वीडियो शूट करना भी कितना ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। अलाइनमेंट के पैरेलल ड्राइव करना तो लगभग इम्पॉसिबल है, खासकर पर्सनल व्हीकल से। इसीलिए हमें नियर बाय विलेज के रास्ते से आगे बढ़ना पड़ेगा। इसके साथ मैं कोशिश करूँगा ड्रोन का सिग्नल लगातार मेंटेन रहे ताकि आपको इस पूरे अलाइनमेंट का एक सीमलेस व्यू मिल सके। वैसे ये पैकेज लेंथ के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा छोटा है, सिर्फ 17 किलोमीटर्स का है। लेकिन ग्राउंड कंडीशन देख के ऐसा लगता है इसको कंप्लीट होने में बाकी पैकेज के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। और अगर आपने हमारे पैकेज 1 से पैकेज 4 तक का अपडेट देखा है तो एक चीज़ आपने ज़रूर नोटिस की होगी, अभी तक के सभी पैकेज में सबसे कम कंस्ट्रक्शन प्रोग्रेस आपको पैकेज 5 में ही देखने को मिलेगा। लेकिन इसका रीज़न आपको खुद समझ में आने लगेगा जैसे जैसे हम इस रूट पर आगे बढ़ेंगे। इसीलिए हमारे इस ग्राउंड रिपोर्ट के एफर्ट के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और आगे जहाँ भी कोई मेजर स्ट्रक्चर या फिर कोई इम्पॉर्टेंट लोकेशन या फिर कोई इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी देखने को मिलेगी, वहाँ पे मैं आपको उसके बारे में डिटेल में ज़रूर बताऊँगा। बाकी फ़िलहाल यहाँ ऐसा कुछ है नहीं जिसको अलग से एक्सप्लेन किया जाए, और लोकेशन मैंने स्क्रीन पर ऑलरेडी मार्क कर दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पैकेज 5 के अगले सेक्शन में कंस्ट्रक्शन का क्या प्रोग्रेस दिखाई देता है।
सो फार आपने काफ़ी लंबा सेक्शन देख लिया है। मैंने कई लोकेशन पर वीडियो को 4x तक स्पीड अप कर दिया है क्योंकि हम यहाँ पे लोकल विलेज से क्रॉस कर रहे हैं और साथ ही हमें ड्रोन का सिग्नल भी मेंटेन रखना है। बट एनीवे, अभी तक जितना भी सेक्शन आपने देखा है उसमें काफ़ी सारे मेजर ब्रिज और स्ट्रक्चर्स का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। कई लोकेशन पर पियर्स रेडी हो चुके हैं और उनके पियर कैप्स का भी काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी तक किसी भी लोकेशन पे गर्डर इरेक्शन का काम शुरू नहीं हुआ है। जहाँ तक टेरेन रिलेटिवली प्लेन है वहाँ पे जीएसपी बिछाने का काम किया जा चुका है और अब जल्दी ही कंस्ट्रक्शन का नेक्स्ट स्टेज भी स्टार्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। हाँ, कई लोकेशन पर आपको वाटर लॉगिंग भी देखने को मिलेगा, लेकिन अभी मानसून सीज़न चल रहा है, इसीलिए कंस्ट्रक्शन साइट पर वाटर लॉगिंग होना कोई अनयूजुअल बात नहीं है। जैसे जैसे रोड फॉर्मेशन कंप्लीट होगा, प्रॉपर ड्रेनेज डेवलप होगा, ये वाटर भी ग्रेजुअली क्लियर हो जाएगा। ओवरऑल पैकेज 5 में काफ़ी मेजर कंस्ट्रक्शन वर्क पेंडिंग है, स्पेशली ब्रिजेस और एलिवेटेड स्ट्रक्चर के सेक्शन में। लेकिन ट्रेन जहाँ पे प्लेन है वहाँ पे रोड फॉर्मेशन का काम कंपैरेटिवली फास्ट पेस पर आगे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो चलिए अब यहाँ से और आगे चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं कि पैकेज 5 के नेक्स्ट सेक्शन में ग्राउंड पर क्या प्रोग्रेस देखने को मिल रहा है। सामने आप रोड देख पा रहे हो, ये है नेशनल हाईवे नंबर 30, जिसको अभी हम क्रॉस करने वाले हैं। और हम यहाँ से अगर लेफ़्ट जाते हैं तो हम चले जाएंगे मंडला और कवर्धा होते हुए रायपुर की तरफ। अगर आप नेशनल हाईवे नंबर 30 को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं तो हम जबलपुर टाउन की तरफ पहुँच सकते हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि थोड़ी दूर आगे जाके हम दोबारा नेशनल हाईवे नंबर 30 को टच करेंगे, जहाँ पे जबलपुर आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट का ऑफिशियल एंड हो जाता है। अब अगर एंड सेक्शन की बात करें तो फ़िलहाल यहाँ पे कोई मेजर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहाँ एक इम्पॉर्टेंट जंक्शन डेवलप होना है। तो क्या फ्यूचर में यहाँ पे कोई स्पेशल इंटरचेंज या फिर जंक्शन ट्रीटमेंट दिया जाएगा? वेल, इसके बारे में फ़िलहाल मेरे पास कोई कंफर्म्ड इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि पैकेज 5 का डिटेल्ड DPR मेरे पास अवेलेबल नहीं है। इसीलिए बिना किसी कंफर्मेशन के कोई एजम्पशन नहीं करूँगा। इसके आगे भी कंस्ट्रक्शन प्रोग्रेस अभी बहुत लिमिटेड है, अर्थवर्क भी प्रॉपरली स्टार्ट नहीं हुआ है और अलाइनमेंट का डेवलपमेंट भी यहाँ पे क्लियरली विजिबल नहीं है। और इसी के साथ हम पैकेज 5 के एंड पॉइंट पे पहुँच चुके हैं और हमारा ये ग्राउंड अपडेट भी यहीं पे एंड होता है। उम्मीद करता हूँ आपको जबलपुर आउटर रिंग रोड प्रोजेक्ट के पैकेज 5 का डिटेल्ड ग्राउंड अपडेट पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में बहुत जल्दी। टिल देन, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। गुड बाय।